हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल फॉन्ड ऑफ कार्स एंड बाइक्स पे। दोस्तों, आपने पिछले कुछ दिनों से या कुछ महीनों से सुना होगा BS6 या BS4 के बारे में। आपके दिमाग में आया होगा कि क्या फर्क है BS4 और BS6 इंजन्स में। तो इस वीडियो में हम इन्हीं के बारे में बात करेंगे, इनसे रिलेटेड लगभग पूरी जानकारी देने की कोशिश करेंगे। और दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, जिससे इनसे रिलेटेड कोई भी प्रकार की जानकारी आपसे नहीं छूट पाए। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि क्या है BS6। तो भारत सरकार के सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड द्वारा पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए सन 2000 में एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी, जिसका नाम था भारत स्टेज एमिशन स्टैंडर्ड, या अगर हिंदी में कहें तो भारत चरण उत्सर्जन मानक। इसको गाड़ियों से होने वाले पॉल्यूशन को कम करने के लिए बनाया गया था। इस एक्ट में इंजन के साथ साथ फ्यूल में भी बदलाव लाए जाते हैं। जिस प्रकार से BS6 इंजन आते हैं, उसी प्रकार से BS6 फ्यूल भी लाया गया है। दोस्तों, फर्स्ट टाइम यह एमिशन सन 2000 में इंडिया 2000 के नाम से आया था। उसके बाद इसका अगला वर्जन आया BS2 2005 में, उसके बाद आया BS3 2010 में, और उसके बाद आया BS4 2017 में, जो हम अब तक यूज कर रहे हैं। और उसके बाद आया है सीधा BS6। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि क्या फर्क है BS4 और BS6 इंजन और उनके फ्यूल में। दोस्तों, पेट्रोल में BS6 इंजन जो है BS4 इंजन के कंपैरिजन में 25% तक पॉल्यूशन कम करेंगे, और डीजल में BS6 इंजन जो है BS4 के कंपैरिजन में 70% तक कम पॉल्यूशन करेंगे। दोस्तों, इसमें फ्यूल में पाए जाने वाले नाइट्रोजन ऑक्साइड को पेट्रोल में 80 mg पर किलोमीटर से 60 mg पर किलोमीटर तक कम कर दिया गया है, और डीजल में पाए जाने वाले हाइड्रोकार्बन्स प्लस नाइट्रोजन ऑक्साइड को 43% तक कम कर दिया गया है। पार्टिक्यूलेट मैटर को 68% तक कम कर दिया गया है। नाइट्रोजन ऑक्साइड को 82% तक कम कर दिया गया है। और इन्हीं के साथ साथ इनके इंजन में भी कुछ फर्क आएंगे, जो जैसे कि रियल ड्राइविंग एमिशन, ऑनबोर्ड डायग्नोस्टिक्स आदि। तो रियल ड्राइविंग एमिशन क्या होता है कि इसमें पॉल्यूशन को गाड़ियों को ऑन रोड और ऑफ रोड चलाकर चेक किया जाएगा। ये टेक्नोलॉजी सबसे पहले यूरोपियन रीजन में आई थी। जो नेक्स्ट है वो है ऑनबोर्ड डायग्नोस्टिक्स, जो कि भारी व्हीकल्स की पॉल्यूशन रेट को चेक करने के लिए उनके अंदर ही फिट की जाएगी। दोस्तों, अब बात करते हैं इनको लेकर आपके दिमाग में आने वाले कुछ डाउट्स के बारे में। तो आपके दिमाग में आया होगा कि क्या BS4 फ्यूल वाली गाड़ियां BS6 फ्यूल में चल सकती है, या BS6 फ्यूल वाली गाड़ियां BS4 फ्यूल में चल सकती है। तो दोस्तों, इनको लेकर हमें ज्यादा परेशानियों का सामना करना नहीं पड़ेगा। इसमें हो सकता है कि थोड़ा फ्यूल इकोनॉमी में कमी आए, और समय के साथ लगभग सभी फिलिंग स्टेशन पे BS6 का फ्यूल आना शुरू हो जाएगा। और हो सकता है कि आपके दिमाग में आया होगा कि क्या BS6 इंजन के आने से BS4 इंजन वाली गाड़ियां बंद हो जाएगी या उन्हें बैन कर दिया जाएगा। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। और आपके दिमाग में आया होगा कि क्या इनसे BS6 इंजन में आने वाली गाड़ियों की प्राइस में फर्क आएगा। तो हाँ दोस्तों, होंडा और सुजुकी के अकॉर्डिंग इनकी बाइक्स में 10 से 15% तक प्राइस इंक्रीज हो सकती है, और पेट्रोल कार्स में 2 से 3% तक प्राइस इंक्रीज होगी, और डीजल कार्स में 8 से 10% तक। और दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग 20 अप्रैल 2020 के बाद से BS4 की गाड़ियां बिकना या रजिस्टर्ड होना बंद हो जाएगी। 20 अप्रैल 2020 के बाद से सिर्फ BS6 इंजन की ही गाड़ियां रजिस्टर्ड होंगी या बिकेंगी। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, हमारा वीडियो एंड तक देखने के लिए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिए, और हमारे इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करके उन्हें भी इस इम्प्रूवमेंट के बारे में जरूर बताइएगा, और हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। इसी प्रकार के और वीडियोस के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों।